It's early morning. Time is 4:34 almost. And ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਆ। ਰੇਨਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਠੰਡ ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਬਟ ਸਟਿਲ ਇਟਸ ਰੇਨਿੰਗ। ਬਾਕੀ ਸੜਕਾਂ ਖਾਲੀ ਆ, ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। आ जाओ एनी, आ जाओ प्लीज। वेट, दुद्धू आपका वेट कर रहा है। दुद्धू के साथ आपने वो चीजी भी खानी है ना, पिन्नियाँ। आ जाओ प्लीज, जल्दी आ जाओ। सॉरी बोलता हूँ, चलो मैं सॉरी एनी। अब आ जाओ प्लीज, आ जाओ। मैं लाडू करता हूँ। हाँ अपना तो तैयार करा आपने और ये पिन्नी। ओके ओके। मैं खाना नहीं मुझे पहले बस दीदी दो नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। ऐसे नहीं। ਪੰਜੀਰੀ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਕੀ ਖਾ ਰਹੇ ਕਾਕੀ? पंजेरी ਪੰਜੀਰੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਇਹਨੂੰ? ਅੱਛਾ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਮੂੰਗਫਲੀ ਖਾ ਗਈ। ਕਿਹਨੇ ਖਾਧੀ ਇੰਨੀ ਮੂੰਗਫਲੀ? ਕਿਹਨੇ? पापा नहीं, एनी भी साथ में ही थी मेरे। देखो कितनी मूंगफली खा ली है आज अपन ने, मैं ते एनी ने। मैंने तो बस दो, एक, दो, तीन, चार, अभी तो मैं 6 टाइप, पापा ने 10, 11, 12, 13, 14, 20 खाई पापा ने। मैं तो बस 5 तक खाई है, 6 तक। ज्यादा नहीं ना खानी। पापा आपने बहुत ज्यादा खा लिया। मैंने ज्यादा खा ली यार आज, मैं बहुत ज्यादा खाना। पता नहीं मेनू टम्मी मोटा हो जाएगा। टम्मी हो ना, पता नहीं क्यों मेरे को इतनी अच्छी लगती है ये। तो मुझे नहीं लगती। तुम्हें नहीं लगती अच्छी? तुम्हें? आपको अच्छी नहीं लगती? नहीं, मुझे इतनी नहीं हो सकती। नहीं गिरती, नहीं गिरती, नहीं गिरती। शाबाश, बहुत जोर हो गया इन्हीं विच। देखो कितना जोर है इन्हीं च। चलो हैंड से खेलते हैं। थोड़ी तो फेंकता है, सीधे फेंकते हैं। चलो अब पकड़ो तो सही आप। पीछे हो, पीछे पीछे हो। हाँ बस ठीक है, बस रुको। आगे भेजती तो क्या कर रही है? देखो आ देखो, आ देख पेडी की कर रही। ओए उठ जा, उठ जा, उठ जा। ठंडा है थलो फर्श, उठ जाओ। चलो खेलते हैं। न्यू ब्लॉक बोलना नहीं आपने, आप बस। पापा क्या न्यू ब्लॉक करना रहा? हाँ बस आप नीबुलाइजर लो। नीबुलाइजर ले रही है एनी। एनी को खांसी जुकाम है थोड़ा, है ना एनी काके? खांसी जुकाम हो गया मेरे पुੱਤ ਨੂੰ, ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ।
फिर हम दवाई पाते हैं, फिर ये लाते हैं और फिर स्टीम लेते हैं। बाद में समझा देना, आप ही करते हो सारा काम, हमें पता है, आपके फ्रेंड्स सबको पता है कि आप किस में दवाई डालते हो और फिर आप कैसे स्टीम लेते हो। ठीक है, और इनमें से निकलती है स्टीम। इसमें से निकलती है स्टीम। ये पूरी पाइप ऐसे यहाँ लगी होती है और यहाँ मोटर लगी होती है जो पूरा नेबुलाइजर बनाती है ये लो, और इसमें हमारी दवाई डलती है, ये वाली। ओके, फिर यहाँ चली गई, फिर ऐसे राउंड घूम के आ गई यहाँ, फिर ऐसे फिर मेरे यहाँ तक। ठीक है, अच्छे से लो। हम स्विमिंग करने जा रहे हैं। हाय सर, अब हम स्विमिंग करने जा रहे हैं। हाय पापा कहते आ जाओ। पापा, नानी को नानी और मम्मा अपनी आईज क्लोज करे। आईज क्लोज करो भाई अपनी। क्लोज है। कर रहा था नानी अपने। क्यों देखा आपने जी? नहीं, मैं नहीं अब देखते आंखें बंद कर। अब दोनों अपनी आंखें बंद करो। क्लोज है अब। देखो मत पीछे। पीछे एनी कह रही है आईज ओपन करो। आज उधर क्यों नहीं प्ले कर रही है? तो डाइवर आना, फिर उसको लाना है अब किसको? भैया को। कोई गल नहीं, मैं लगा दूंगा जैसे मेरे को अच्छा लगेगा। वहाँ कहाँ हैंड वॉश करने को होते हैं? हॉस्पिटल में होते हैं? होता है सैनिटाइजर। होता है, हाँ सैनिटाइजर तो होता है। चलो सैनिटाइजर लगा लूंगा मैं। ओके, फिर हाथ लगाना है इसको, कोई बात नहीं। उसके पर पहले नहीं। पर डर्टी तो आप रखते हो अपने हाथ इतने। मैं थोड़ी आती हूँ, मैं रखते हो वॉश आप? करती हूँ। ना ना, सबसे ज्यादा डर्टी आपके ही होते हैं। नहीं, अभी भी मैं तो हाथ अभी भी वॉश देखो, करती हूँ। कभी मार्कर पकड़ा हुआ है, कभी कलर, कभी ये बैग पकड़ लेते, गत्ता पकड़ लेते हो गंदा जिया। भाई बेबी है मेरा, मेरा बेबी है। और मेरा कुछ? बेबी है। और कुछ? दी अंदरो थोड़ी बहन, वहाँ में हमने पिल्लों पे बैठे, आप दोनों बैठे हो। उनको बोलो। नहीं, रोने वाली बात थोड़ी है इसमें कोई। नहीं, बैठना, बैठ जाना उधर। उठाते हैं आपको, ठीक है? ऐसे ना करो, ऐसे ना किया करो। एक मिनट,